students, welcome back. In today's session, we will talk about how the chlorophyll is important for the process of photosynthesis. Up to this session, we have discussed that there are four things which are taking part in the process of photosynthesis. The first, sunlight. Second, chlorophyll. Third, carbon dioxide. And the fourth, water. Right, in the beginning of photosynthesis. After that, we have started to talk what happens if we will remove one of these four substances or the components. Okay, we have discussed about the sunlight. What will happen if there will be no sunlight? Does the process of photosynthesis takes place or no? Now in this session, we will talk if there is no chlorophyll, the process of photosynthesis will occur or not. Okay, so in today's session we will talk about chlorophyll. Okay, for this experiment, what we have to take, variegated leaves. Now what do you mean by these type of leaves? You may have observed that there are some ornamental plants or showy plants which have whitish color at their periphery or in between. Suppose I have seen one plant which is long elongated, which is having long elongated leaves and which is from the periphery, it is white in color. Matlab iska jo color hai ye, yaha se aisa white tha. Beech mein it was green. Even I have seen another type of leaf. It is not exactly like that, but somewhat like that. And having irregular chlorophyll in between. मतलब ये जो shaded portion है वो ही green था, ये जो portion है वो green नहीं था. So for this experiment to check whether the chlorophyll pigments are really necessary for the process of photosynthesis, we have to select these variegated leaves. Okay? Now, what you have to do for this process, for this experiment, first you have to keep into the dark these potted plants for 3 to 4 days as usual, as we have done in case of sunlight. Why are we keeping this potted plant into the dark for 3 to 4 days? Because whatever starch is present in these leaves, will be completely used up by the plant during these 3-4 days of darkness. Because in absence of sunlight, they are not able to prepare their food. So of course, what will they do? What plants will do? The plant will utilize the stored food material in the form of starch. Then second stage, what you have to keep in light, means as usual, bahar jahan se aapne uthaya tha, for 3 to 4 days again. Kyun? Taki usme fir se food processing jo hai, matlab food manufacturing karne ki jo process hai, photosynthesis jo hai, wo start ho jaye. Then you have to keep for 3 to 4 days again. Then pluck this leaf, pluck or you can say cut one of the leaf. Okay, and again same steps we have to follow as we have followed it for checking whether sunlight is necessary or not. Kya karna hai hame? Hame ye leaf leke alcohol mein boil karna hai. Boiling ki condition maine aapko already batai hai ki ek bade beaker mein pani lena hai, usko heat karna hai. ओके, उस बड़े बीकर के अंदर छोटा सा बीकर जिसमें अल्कोहल डाल के हमें ऐसा होल्ड करना है, बिकॉज अल्कोहल इज हाईली इन्फ्लेमेबल एंड इट विल डायरेक्टली होल्ड ऑन फ्लेम, इट विल कैच द फायर, अंडरस्टैंड, एंड इट मे कॉज हार्म टू यू. सो इट्स बेटर दैट यू कैन होल्ड दैट अल्कोहल कंटेनिंग बीकर इन द बिग बीकर ऑफ वॉटर, राइट? वेन यू विल बॉइल द लीव इन अल्कोहल, देन यू हैव टू वॉश इट with hot water.
ओके व्हाई विथ हॉट वाटर? अर्लियर हमने क्या किया था, पहले भी इसको हॉट वाटर से बॉइल किया था ताकि इनकी जो सेल वॉल है, हर एक सेल की जो सेल वॉल है वो लूज हो जाए, अंडरस्टैंड, और जो अंदर की क्लोरोफिल है वो बाहर आ जाए, अंडरस्टैंड? यू कैन डू लाइक दिस ऑल्सो, आफ्टर बॉइलिंग विथ एल्कोहल यू कैन वॉश इट विथ वॉटर. तो जो भी क्लोरोफिल पिगमेंट्स है जो बॉइल होने के बाद लूज हो गई या फिर लिफ्ट सरफेस पे इधर उधर है वो वॉश ऑफ हो जाएंगे. देन यू हैव टू टेस्ट विथ आयोडीन. ओके, टेस्ट विद आयोडीन मीन्स वॉट? जो भी आपका, सपोज मैंने पहला वाला लीक किया था ऐसा, तो ये आपको लेना है. इट इज कम्प्लीटली प्रोसेस्ड, इट इज बॉइल्ड विथ अल्कोहल, इट इज वॉश्ड विथ हॉट वॉटर, एंड देन वी हैव टेकन फॉर द टेस्ट. देन वी हैव टू एड ड्रॉप्स ऑफ आयोडीन ऑन दैट लीक एवरीवेयर. हर जगह पे हमें आयोडीन ड्रॉप उस पे डालने हैं. क्या डालने हैं? आयोडीन ड्रॉप्स. आफ्टर दैट व्हाट विल यू नोटिस? यू विल नोटिस दैट ये जो पूरा आपका लीक था इसकी जो बॉर्डर थी दैट डज नॉट गेट कन्वर्टेड इन टू द ब्लू ब्लैक कलर. बीच का जो पोर्शन था, बीच का ये जो पोर्शन था दैट टर्न्स इन टू ब्लू ब्लैक कलर. वट डज इट इंडिकेट? इट इंडिकेट्स दैट जो बीच का पोर्शन था जिसमें क्लोरोफिल पिगमेंट्स प्रेजेंट थे वहीं पे क्या हुआ? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस हुई जब हमने उसको सनलाइट में रखा, राइट? वहां पे फोटोसिंथेसिस हुई, इसीलिए वहां पे ही स्टार्च प्रोड्यूस हुआ. सिर्फ ये जो रीजन था, यहाँ पे ही क्या प्रोड्यूस हुआ? स्टार्च, अंडरस्टैंड? इसीलिए ये जो सेंटर का पोर्शन है दैट हैज गिवन यू द ब्लू ब्लैक कलर आफ्टर एडिंग और आफ्टर पोरिंग द आयोडीन ड्रॉप्स ऑन दैट. एंड द पेरिफेरल रीजन, ये जो बाजू का जो रीजन है जो पहले से ही व्हाइटेशन कलर था, ये देखो ये पहले से ही व्हाइटेशन कलर था, वो एज इट इज रहा. वहां पे कोई कलर चेंज नहीं हुआ. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि द पार्ट ऑफ द लीफ वेयर क्लोरोफिल पिगमेंट्स आर प्रेजेंट दैट पार्ट ऑफ द लीफ ओनली टेक्स पार्ट इन द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. द रेस्ट ऑफ पार्ट, चाहे वो कितना भी छोटा हो कितना भी बड़ा हो, ये जो रेस्ट ऑफ पार्ट था इसका जहां पे क्लोरोफिल पिगमेंट थे ही नहीं, इट वॉज व्हाइट. दैट्स व्हाई वी हैव सिलेक्टेड वेरिएगेटेड लीफ फॉर दिस एक्सपेरिमेंट. ये पार्ट फोटोसिंथेसिस में पार्टिसिपेट नहीं करता है, करे ही नहीं सकता, बिकॉज इट डजंट हैव क्लोरोफिल पिगमेंट्स इन दैट, अंडरस्टैंड? सो फ्रॉम दिस एक्सपेरिमेंट वी हैव कंक्लूडेड दैट क्लोरोफिल इज वन ऑफ द वेरी एसेंशियल कंपोनेंट फॉर द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. अंडरस्टैंड? डू यू अंडरस्टैंड? सो वी कैन से दैट विदाउट क्लोरोफिल पिगमेंट्स और विदाउट क्लोरोप्लास्ट द फोटोसिंथेसिस रिएक्शंस, अल्टीमेटली द प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन ऑफ द फूड ग्लूकोज बाय प्लांट इज नॉट पॉसिबल. क्लियर? In your textbook, it is given very nicely step-wise. If it is not given, you can write it according to the step as you have understood, as I have explained you here. And then you can write it in your notebook. Okay, students? So, may I wrap this now? If you want, you can write. But I always want that you should write your notes from your textbook. You understand what I'm telling you, what I'm teaching you, then you accordingly write from the textbook. Okay? Now, the next one is carbon dioxide. Okay? Carbon dioxide part is quite bigger. Other than that, we have water. कार्बन डाइऑक्साइड का जो पार्ट है मैं आपको नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट में सिखाती हूँ, नेक्स्ट सेशन में, बिकॉज इट विल टेक टाइम. और वी कैन सी हियर वॉटर. ओके, हाउ डज वॉटर प्ले इम्पोर्टेंट रोल इन द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस? नाउ सपोज ये ग्राउंड लेवल है, कोई प्लांट का ट्रीटमेंट है. ओके, सपोज ये प्लांट है, उसकी कैनोपी है. ओके, एंड दीज आर द रूट, चाहे वो
कौन से टाइप का रूट हो. नाउ वी नो दैट प्लांट्स आर टेकिंग द वॉटर फ्रॉम द सॉइल राइट थ्रू द रूट्स. मतलब जो सॉइल पार्टिकल्स होते हैं उनके अराउंड एक थीन फिल्म होती है वॉटर मॉलिक्यूल की. वो जो रूट्स है वो रूट हेयर के थ्रू वो प्लांट वो जो वॉटर है वो एब्जॉर्ब करते हैं और सारे प्लांट को सप्लाई करते हैं. मतलब एरियल पार्ट सारे पार्ट्स को सप्लाई करते हैं. अंडरस्टैंड. अलोंग विद दिस मीन्स वॉटर के साथ वो क्या कैरी करते हैं मिनरल्स. मिनरल्स भी कैरी करते हैं जैसे नाइट्रोजन है कैल्शियम है. बट राइट नाउ वी विल नॉट टॉक अबाउट दैट. वी विल जस्ट टॉक अबाउट द वॉटर. सपोज यू हैव नॉट वॉटर्ड योर प्लांट फॉर फ्यू डेज. अगर समर सीजन है बहुत ही ज्यादा हाई टेम्परेचर है और आपने पानी ही नहीं दिया उस प्लांट को. आर यू गेटिंग माई पॉइंट. यू हैव केप्ट इन सनलाइट. इट इज हैविंग एम्पल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द सराउंडिंग फ्रॉम द एयर. इट इज इन ग्रीन कलर इन द बिगिनिंग. इट इज इन ग्रीन कलर. इसका मतलब क्या है कि अगर ये मैंने सनलाइट में रखा है बाहर रखा है तो इसको सनलाइट मिल रही है. ओके इसको सनलाइट मिल रही है. बाहर रखा है मतलब उसको कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल रहा है हवा के थ्रू राइट. अगर ये ग्रीन कलर का है तो उसके पास क्लोरोफिल भी है. क्लोरोफिल भी है बट हम उसको क्या नहीं दे रहे हैं. हम उसको वॉटर नहीं दे रहे हैं. वी आर नॉट सप्लाइंग द वॉटर. अंडरस्टैंड. देखो वेन वी हैव पॉटेड प्लांट्स दैट टाइम वी आर वॉटरिंग टू देम बाय पर्टिकुलर नंबर ऑफ डेज के बाद. जैसे दो दिन बाद पानी डाला. अगर हाई टेम्परेचर है बहुत तेज हवा चलती है तो हम रोजाना पानी डालते हैं. अदरवाइज अल्टरनेट डे या फिर दो दिन के बाद उनको पानी देते ही है. लेकिन एक हफ्ता दो हफ्ते आपने उसको पानी ही नहीं डाला. सो हाउ लॉन्ग इट विल सर्वाइव टिल. ये बहुत बड़ा प्लांट ट्री दिखाया है मैंने. सपोज इसकी जगह पे छोटा सा प्लांट होता और ये एक पॉटेड प्लांट होता. सपोज ये पॉट है एक छोटा सा शो प्लांट है पॉटेड प्लांट. तो ये जो सॉइल है उस सॉइल में जब तक मॉइस्चर है तो ये रूट जो है वो पानी एब्जॉर्ब करते जाएंगे. बट अ डे विल कम वेयर देयर इज नो मॉइस्चर नो वॉटर मॉलिक्यूल. ड्यू टू इवेपोरेशन द वॉटर विल लॉस्ट. ओके ड्यू टू एब्जॉर्प्शन बैक टाइम वॉटर विल लॉस्ट. सो अ डे कम when there will be no water present inside the pot for absorption of these root to supply to the plant. At that time what happens? पहले आपका जो प्लांट है वो थोड़ा मुरझा जाएगा. देखो उसको सनलाइट मिल रही है कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल रहा है उसमें क्लोरोफिल भी है लेकिन हम क्या नहीं दे रहे इसे वॉटर. वो मुरझा जाएगा ठीक है. If you are continuing with the same what you are not giving water to your potted plant then what happen after 2-3 days it will start to shrink. और ज्यादा सूख जाएगा वो. उसके जो पत्ते है पेड़ के वो ऐसे कर्ल होने लगेंगे. एंड अ डे कम से अ वीक लैटर दैट इट विल कंप्लीटली ड्राई. क्यों सूख गया वो. सनलाइट तो मिल रही है उसको बाहर तो रखा था हमने हवा में से कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल रहा है और पत्तों में क्लोरोफिल भी तो है. सूख क्यों गया फिर. बिकॉज द हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन मॉलिक्यूल विच आर नेसेसरी इन द फॉर्म ऑफ वॉटर टू प्रोड्यूस द ग्लूकोज मॉलिक्यूल C6H12O6. ये जो ऑक्सीजन है ये जो हाइड्रोजन है ये कहां से आता है. ये आता है H2O से और हमने उसको ही बंद कर दिया है. तो उसका जो प्रोडक्शन है ग्लूकोज का वो क्या हो जाएगा बंद हो जाएगा. एंड अल्टीमेटली द प्लांट्स विल गेट डाई आफ्टर फ्यू डेज. व्हाट डज इट इंडिकेट. इंडिकेट्स दैट
though you have ample of sunlight for the plant, though you have sufficient carbon dioxide in the atmosphere, and the plant or the leaves are green in color, and if you are not providing water, you are not supplying water, then process of photosynthesis does not take place. वो सूख क्यों गया? खाना नहीं मिल रहा है. खाना क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है. फोटोसिंथेसिस क्यों नहीं हो रहा है? बिकॉज वी आर नॉट सप्लाइंग वॉटर. सो मोरल ऑफ द एक्सपेरिमेंट इज दैट वॉटर इज ऑल्सो द वेरी इसेंशियल पार्ट ऑफ द फोटोसिंथेसिस. विदाउट वॉटर द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस कैनॉट टेक्स प्लेस. अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स? सी, कोई भी एक मेटाबॉलिक प्रोसेस है ना, उसके जो सारे कंपोनेंट है वो इक्वली इम्पोर्टेंट रहते हैं वो प्रोसेस कैरी आउट करने के लिए. उसमें से कोई एक भी कंपोनेंट या रिएक्टेंट किसी रिएक्शन का हमने विथड्रॉ कर दिया, निकाल दिया, माइनस कर दिया, मिस कर दिया, तो वो प्रोसेस नहीं होती है. दैट इज वॉट सेम अबाउट फोटोसिंथेसिस. क्लियर? नाउ द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट इज रिमेन, एंड दैट इज हाउ क्लोरोफिल इज how carbon dioxide is important for the photosynthesis. That is quite bigger experiment that we will see in the next session. Thank you.